जानवरों के ऐसे कारनामे जिसे देखकर आपकी हंसी नहीं रुकेगी। सबसे पहले डोगेश भाई जो सैयारा मूवी देख लिया है, इसलिए बेचारा डिप्रेशन में चला गया है। अरे डोगेश भाई क्या जरूरत था सैयारा मूवी देखने का। देख लो भाई लोग, MC स्टैन का दूसरा वर्जन बकरा स्टैन भी आ गया है। अब ये भी रैपिंग करेगा। यहाँ पर बिल्लू बदमाश जो फ्री का चूहा खा खा के मोटा हो गया है, इसलिए जिम ज्वाइन किया है। 1 2 1 2 1 2